काफ़ी लोगों को जो जॉ होता है, जबड़ा बोलते हैं हम, ये ऐसा आगे आया हुआ रहता है, दाँत आगे आए हुए रहते हैं, ओपन माउथ होता है सोने के टाइम में यूँ ही, या खर्राटे होते हैं, स्नोरिंग। तो इसमें जो है नाक का जो म्यूकोज़ा होता है, यहाँ पे नाकपुड़ियाँ होती है, टर्बिनेट्स, तो उसमें ये जो पोल्यूटेंट्स और एलर्जेंस उसकी वजह से सेंसिटाइजेशन होते हुए एक सूजन, इन्फ्लेमेशन होते रहता है नाक के पीछे, गले के पिछले बाजू में, पोस्टीरियर फेरेंजियल हाइपरप्लासिया बोलते हैं। और फिर ये नाकपुड़ियाँ अगर कोई एक साइड की बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो नाक की हड्डी को भी ढकेल देते हैं, तो उसे काफ़ी बार तो नाक का हड्डी बढ़ गया है बोलते हैं, डिविएशन ऑफ नेजल सेप्टम। तो उसका मेन कारण एलर्जी होती है। तो इसकी वजह से जो ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से धीरे धीरे जो है ये बदल होते जाते रहते हैं। इसलिए काफ़ी लोग जो है दांत को ब्रासेस भी लगाते हैं, उसकी भी ट्रीटमेंट ली जाती है। लेकिन